بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اعوذ بالله السميع العليم وبوجه الكريم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما
وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وإنك لعلى خلق عظيم أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار نہ گڈی پتنگاں غبارے نہ فاخے نہ گڈی پتنگاں غبارے نہ فاخے میں صدقے کدی نہ کبوتر اڑائے نہ مٹی اڑائی نہ کنڈے کھلارے نہ رولا نہ رپا نہ روڑے چلائے ہر قسم دی حمد و ثنا کبریائی بڑائی یکتائی ذوالجلالیت وحدانیت اللہ جل شانہ دی ذات اقدس واسطے نے اس تو بعد بے شمار درود و سلام آقا دو جہاں سرور کون و مکان سید ولد آدم امام الانبیاء ہادی رہبر میرے اور تسا سب مسلمان دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات اقدس واسطے نے سامعین کرام اللہ ذوالجلال دا بڑا احسان اس مالک نے من اور تہانوں جمعۃ المبارک ادا کرنے واسطے آن دی توفیق عطا فرمائی اور اسی بڑے مشکور ہاں سر جی دے انہوں نے ماشاء اللہ اپنی جو ڈیوٹی نو سر انجام دیندیا ہویا اپنے مسجد دے ٹائم دے مقرر ٹائم تے آ کے مسجد دے دروازے نو کھلے اللہ پاک انہاں دی اس کوشش اور کاوش نو اللہ پاک قبول و منظور فرمائے اور جتنے سامعین مرد و حضرات اور خواتین نے سب دا آنا اللہ قبول و منظور فرمائے سب دیاں کوششاں نو مالک قبول و منظور فرمائے تو سامعین اکرام سیرت النبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے عنوان نو خطبات دے اندر پیش کیتا جا رہے پچھلے جمعے دے اندر ہادی رہبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تایا دی چاچا جی دی زایا شکفت دے اندر پروار چڑھے نے اور شام دا سفر کیتے اور احباب نو عرض کیتا سی انشاءاللہ اگلے جمعے دے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی تجارت دا موضوع بیان کریں گے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ دا تجارت دا مال لے کے شام اندر پہنچے تو اللہ تبارک و تعالی سانو من وعن صحیح طرح اس موضوع نو بیان کر کے اس دے صحیح مطالب مفہوم نو سمجھ کے اس دے عمل پیرا ہونے دی توفیق عطا فرمائے تو سامعین کرام ہادی رہبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے اخلاق دے بڑے چرچے سن آداد دے ادوار دے بڑے لوگاں نو تذکرے کیتے جا رہے سن میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نو امین اور شفیق اور صدیق دے القاب نال پکارے جا رہے سن کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صادق و امین بڑا اچھا انسان ہے بڑا اعلیٰ کردار ہے
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सच गोई दे उत्ते सारे अपने पराए बगाने तज़करा खैर कर दे नज़र आंदे सन कि जितने लोग ने वो सारे दे सारे यह कहते सन मुहम्मद बड़ा अजीम इंसान है, बड़े आला इखलाक वाले। आइए ज़रा गौर कीजिए, कुरान करीम ने की अरशाद फरमाया, अल्लाह तबारिक व ताला ऐलान फरमा देने, अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नून वल क़लम वमा यस्तुरून मा अंत बिनिअमत रब्बिका बिमजनून वइन्न लक लअजरन गैर ममनून वइन्नक लअला खुलुकिन अज़ीम। अल्लाह तबारिक व तआला ने ऐलान फरमाया है, उस मालिक ज़ुलजलाल ने ऐलान किया है, ऐ प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असी तुहानू खुलके अजीम दे छोड़े आए, असी तुहानू आला इखलाक दे नाल नवाज़े आए। ऐ मेरे प्यारे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुहानू असी आला ते अहसन इखलाक अता कर दिता है। अल्लाह जी ने ऐलान किया है, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ। ऐ पैगंबरे कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असी तुहानू आला इखलाक नाल आरास्ता कर दिता है, असी तुहानू आला इखलाक आता फरमाया है। अल्लाह अल्लाह मेरे प्यारे नबी जनाब मुहम्मद, इखलाक दे भी आला ने, अखलाक दे भी आला ने, इखलाक इंसान दी शक्लो सूरत है। अल्लाह अकबर कबीरा, इंसान दे जनाब खदो खाल ने, उन्दे नैन नक्श होंदे ने, उन्हूं इखलाक बोलिया जांदा है। लेकिन जेड़ियां आदत होना, अल्लाह अल्लाह इंसान दे अच्छे काम होना, अच्छियां आदतां होना, उन्हूं अखलाक बोलिया जांदा है। प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका इखलाक दे भी आला ने, अल्लाह अकबर कबीरा, ते अल्लाह तबारिक व तआला दे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अखलाक देवी आला ने, आका शक्लो सूरत देवी सोने ने, आका अली सलात व सलाम आदात देवी आला इखलाक वाले ने, आला आदात नु पान वाले ने। अल्लाह अल्लाह मेरे नबी वर्गा चेहरा किसे दा चेहरा नहीं है, मेरे नबी दी चाल ढाल वर्गी किसे दी चाल ढाल नहीं है, मेरे नबी दे अखलाक वर्गा किसे दी आदात नहीं ने। अल्लाह दे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैया किसे दे काम नहीं ने। अल्लाह अल्लाह मेरे प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नो अल्लाह तबारिक व तआला ने इरशाद फरमाया, व इन्नक लअला खुलुकिन अज़ीम। ऐ मेरे पैगंबर, असी तुहानू सोहना अखलाक अता किया है, इन्ना सोहनिया आदतां दित्तियां ने कि लोग तुहाडे मारे मारे पिछे पिछे फिर तुहाडे काम चंगे हो। इंसान का तज़करा उन्दे अखलाक अच्छे होन, उन्दियां आदात अच्छियां होन, चाहे वह बंदा सोहना होवे ना सोहना होवे, लेकिन उन्दियां आदतां अच्छियां होन ना, उन्हू लोग याद करते ने, यार बड़ा बंदा अच्छा है, उनकी आदतें बड़िया अच्छिया ने, उनके काम बड़े प्यारे ने। अल्लाह अकबर कबीरा। लेकिन मेरे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शक्ल दे भी सोने ने, आका अली सलातु सलाम कम कार तो भी सोने ने, आका अली सलातु सलाम आदात दे भी आला ने। अल्लाह अकबर कबीरा। कुरान अल्फाज अदा किते ने, व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम।
ऐ मेरे प्यारे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुसी बड़िया सोहनिया आदतां वाले जे, बड़े सोहने कम्मा वाले जे। आका जी तुहाडे वर्गियां किसे दियां आदतां नहीं ने, आका जी तुहाडे वर्गे किसे दे कम नहीं ने। अल्लाहु अकबर कबीरा, क्योंकि मेरे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया दे जनाब लीडर बन के आए ने। आका अली सलातू सलाम दुनिया दे कायद बन के आए ने, दुनिया नु सिखाण वास्ते उस्ताद बन के आए ने, दुनिया जहान दी रहनुमाई करने वास्ते आका अली सलातू सलाम रहबर बन के आए ने। अल्लाह अल्लाह, दुश्मनां नु पैगंबर ने सिखा दिता है। आका अली सलातू सलाम ने रहना जनाब उन्हां नु भी सिखाया है जिन्हां नु रहण दे तरीके नहीं आंदे सन। ला उन्हां लोकां दी भी नबी पाक ने तरबीयत की है जेड़े आका नु गालां कढ़दे सन ना, जेड़े आका अली सलातू सलाम दे सिर अंदर खेप पांदे सन ना, उन्हां लोकां दी भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरबीयत की है जेड़े आका दे राह दे अंदर खंडे खिलारदे सन ना। अल्लाह अल्लाह, आइए जरा गौर कीजिए ना, मैनू एक याद वाक्या आया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड करके बैठे ने, एक माई साहब आए उन्दे कोलो गठड़ी है। आका अली सलातू सलाम उस माई साहबा नू देखदे ने। अल्लाह अल्लाह, आका अली सलातू सलाम ने महसूस किया है माँ जी अपने घर अंदर जाना चाहदियां ने, लेकिन इन्नी हिम्मत नहीं है इस गठड़ी नू चुक लैण ना, इस पंड नू चुक लैण ना, इन्नी हिम्मत नहीं है। मेरे प्यारे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस गठड़ी नू उठा ले आए। मां जी नू पुछया, मां जी किधर जाना है? मां जी राह दसदियां गईयां ने, आका लैके चल दे गए ने। आका अलैहि सलातू सलाम अगे अगे ने, मां जी अलैहि मां जी इंज करके दसदियां जांदियां ने, पुत्र खब्बे मुड़ जाना, पुत्र सज्जे मुड़ जाना, ऐ घर माई साहिबा दे आ गया है। अल्लाह अल्लाह, मेरे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका पुछदे ने, मां जी ऐ तुहाडा समान है? आका अली सलातू सलाम नो मां जी बिठा दिया ने, ते ना मां जी की आंदियां ने, ऐ पुत्र एक मुंडा है, वो एक बंदा है, उनका नाम मुहम्मद है, तू उन्दे तो सोने बच के रहना है। अल्लाह अल्लाह, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना आप जाहिर नहीं किया है। आका अली सलातू सलाम गरीबां की मदद करते ने, कमजोरां की मदद करते ने, अपना आप नहीं जाहिर करते ने। अज जनाब सोशल मीडिया का दौर है, बंदे शह बाद चो देंदे ने, अपना तार पहले कराते ने, अपनी तस्वीर पहले लेंदे ने। अल्लाह अल्लाह, नहीं मेरे दोस्ता, मेरे नबी ने आख्या है तुम लोगों की मदद करनी है। अल्लाह अल्लाह, लोगों की मदद अल्लाह की रजा वास्ते करनी है, उस मालक नु खुश करने वास्ते करनी है, जुल जलाल नु खुश करने वास्ते करनी है। आका अली सलातू सलाम ने इस मां जी की गल सुनी है, अपना आप जाहिर नहीं किया है। मां जी पुछदिया ने, बच्चा तेरा नाम की है? मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम दस देने, ऐ मां जी मेरा नाम मुहम्मद। तो मां जी आंदियां, जे तेरा नाम मुहम्मद है तो कलमा पढ़ा तो मैनू मुसलमान कर ले। ए की है? वा इन्नका लाला खुलुकिन अज़ीम, वा इन्नका लाला खुलुकिन अज़ीम। कहन वाला की आखदा है? अंदर वारा फाना वादा वो कीता रहमान ने, अंदर वारा फाना वादा वो कीता रहमान ने। नाम तेरे दा कलमा पढ़ना जहान ने, सब तो उच्चा शान पाया सुल्तान ने, घर घर विच पहुंचया वेखो नाम सरकार दा। नाम मुहम्मद वाला काल जे ठार दा। अल्लाहु अकबर कबीरा, चार चवेरे पईया सोने दिया दुमाने,
चार चवेरे पियां सोने दिया दुमानी खुलक मिठास कर दिता तुमानी अल्लाह ले आवे मौका कदम जा चुमानी हो जाए शमशाम उते फजल गफार दा नाम मुहम्मद वाला वे काल जे ठार दा अल्लाहु अकबर कबीरा हादिये रहबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे खुलक दे तज़किरे ने आका दी सच्चाई दे तज़किरे ने आका अली सलातु सलाम दी जनाब सच्ची जुबान दे तज़किरे ने आका अली सलातु सलाम दे आदात दे तज़किरे ने मुहम्मद बड़ा प्यारा इंसान है मुहम्मद दे नाल जेड़ा जनाब चलदा है अल्लाह अल्लाह उंदे कारोबार अंदर बरकतां आ जांदियां ने जेड़ा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोल बैठदा है उन्दी जनाब रौनक वाला चेहरा बन जाता है वह इंसान जनाब ऐसी कुव्वत दे नाल मुज़म्मर हो जाता है अल्लाह अल्लाह मेरे प्यारे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे तज़किरे हर पासे ही तज़किरे ने एलो जनाब मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे जनाब चार चफेरे ऐलान ऐलान चलते ने हर घर अंदर गल हो रही है मेरे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हो रही है मुहम्मद बड़ा प्यारा इंसान है उन्हें जनाब इन्नी उम्र हो गई है ऐसा बच्चा है जेड़ा सच बोलता है ये जा बच्चा है जेड़ा सच बोलता है ए जा जवान है जिन्हें सच्ची जुबान है ए जा जवान है जिड़ी सच्चाई तो अलावा बोलदा नहीं है अपने हक अंदर होवे तां भी सच्ची गल करदा है अपने नुकसान अंदर होवे तां भी सच्ची गल करदा है मेरे नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू लोग अपने कारोबार अंदर शरीक कर रहे ने आका अली सलातु सलाम नू अपना माल दे के जनाब तजारत वास्ते भेज रहे ने ए जनाब तुम्मा मेरे नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया माँ जी खतीजा रही से मक्का जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया तुम्मा माँ जी खतीजा कोल भी आ गई ने आका अली सलातु सलाम दी तरफ पैगाम भेजा है ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा माल लैके शाम दी तरफ चला जा मेरा माल लैके शाम जा ते उस माल नू खरीदो फरोख्त करके लिया अल्लाह अकबर कबीर मेरे प्यारे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वड्डियां नाल मशवरा कीता है आका अली सलातु सलाम दोस्ता तेनू तजारतां करन दे कम ते कारोबार करन दे तरीके दस देंदे ने आका अली सलातु सलाम ने अपने चाचा अबू तालब दे नाल मशवरा कीता है अपने वड्डियां नाल मशवरा कीता है चाचा जान मेरे तरफ पैगाम आया है माँ जी खतीजा ने भेजा है अजे मेरे नबी की शादी माँ जी खतीजा नाल नहीं हुई है अल्लाह अकबर कबीरा हजरत खतीजा बड़ी अमीर खातून है अल्लाह अकबर कबीरा हजरत खतीजा रजी अल्लाह इन्हों का पैगाम आया है मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पैगाम को अपने चाचे नाल मशवरा किया है अपने वड्डे नाल मशवरा किया है इस खातून का मैं समान लै जावा तजारत वास्ते लै जावा तो मैनू की नफा आएगा अल्लाह अकबर कबीरा मैं लै जावा कि ना लै जावा अल्लाहु अकबर कबीरा मेरे प्यारे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु इजाजत मिल गई ने चाचा जी कहिंदे ने ऐ मुहम्मद जा मेरे पुत्रा तेनू इजाजत ने तू इन्हां दा समान लै जा तू इनू ले जाके उत्थे जनाब फरोख्त ते सेल करके आओ तेनू जुलजलाल बरकता देवे ना अल्लाह अल्लाह कहन वाला की आंदा है मैं सदके मेरा पीर ड्यूटी ते पहुँचे मैं सदके मेरा पीर ड्यूटी ते पहुँचे लद्दा माल भी मैं सरा नाल टुरया जिधर हथ पावन मनाफा मनाफा
जिधरे हाथ पावन मनाफा मनाफा किसे सौदे विचों पैसा घाटा न खादा। मेरे प्यारे नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माँ जी खतीजा दा माल लैके तजारत वास्ते शाम अंदर जा रहे ने, शाम दे इलाके अंदर पहुँच गए ने। ए जनाब मैसरा गुलाम हजरत खतीजा दा नाल नाले वेखी जा रहा है, आदाद वेखी जा रहा है, मामलात वेखी जा रहा है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठां दा लद्दिया होया काबला ले जा रहे ने, समझते ने आका सोचते ने हुण उठ थक गए होणगे, आका काफले नू ठहरा देंदे ने, आका अली सलातू सलाम जानवर तो बोझ उतार देंदे ने। मेरे नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हां जानवरां दा भी पूरा ख्याल रखिया है, नाल देख जनाब काफले दे साथियां दा भी पूरा ख्याल रखिया है। आका अली सलातू सलाम फिर चल पैंदे ने, फिर जनाब रास दे अंदर बैठ जांदे ने, आका अली सलातू सलाम फिर रास दे अंदर पड़ाव करदे ने। मेरे नबी जनाब बे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह करद्या करद्या शाम दे मुल्क अंदर पहुंच जांदे ने। मेरे नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस मंडी दे अंदर अपना माल रख देंदे ने, आका अली सलातू सलाम मंडी अंदर माल उतार लिया है, गुलाम लगे हुए ने माल उतार रहे ने, सैटिंग कर रहे ने, लेकिन मेरे नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस माल नूं लोकां तरह नहीं रख रहे। मेरे नबी ओवें माल नहीं रख रहे जिवें लोकी खुर्द मुर्द करके रखदे ने, खराब माल नूं चंगे विच रला के वेच लैंदे ने। मेरे नबी ने एवें नहीं कीता है। मेरे नबी कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की कीता है, चंगे माल नूं अलहदा कर लिया है, माड़े नूं अलहदा कर लिया है, चंगे चों माड़े नूं कढ दित्ता है, माड़े चों चंगे नूं कढ लियाए। अकाली सलातू सलाम अंज करके अल्लाह अकबर कबीरा चंगे नू जनाब माड़े चो जुदा करके, हौले माल नू चंगे चो जुदा करके मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मंडी अंदर रख दिता है। लोग आ रहे ने, बोली लगनी शुरू हो गई है, सारे जहान दियां बोलियां लगियां ने, लोकां ने जनाब माल नू मिक्स करके जनाब खुर्द मुर्द करके मिलावटां करके बेचिया है, लेकिन मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजी नबूवत नहीं मिली है। अकाली सलातू सलाम ते अजे जिबरीले अमीन नहीं आए ने, अजे अल्लाह का ऐलान नहीं आया है, अजे रब का फरमान नहीं आया है, लेकिन मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी शादी तो पहले आका दी 25 साल की उम्र अंदर शादी हुई है। अकाली सलातू सलाम पहला तजारत का वड्डा कावला लैके गए ने, अकाली सलातू सलाम ने ऐलान करन तो पहले नबूवत मिलन तो पहले दे वाकियात ने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो नंबरी नहीं कीती है। आका अली सलातू सलाम दी सीरत है, आका अली सलातू सलाम दा किरदार है। अल्लाह तबारिक व तआला अपने पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नो आला इखलाक नाल नवाजिया है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नो बड़े सोहने इखलाक दे नाल नवाजिया है, सोना मुकाम दिता है, आका अली सलातू सलाम नो उच्चा शान दिता है। रब जलाल वली कराम ने अल्लाह तबारिक व तआला दे पैगंबर ने जनाब चंगियां शियां लैदा रखियां ने, मंदियां लैदा रखियां ने, आका दसना की जा रहे ने, पैगाम देना की जा रहे ने। अल्लाह दे लोको अल्लाह नू मनन वाले हो, ए जहान नू जानन वाले हो, ए कारोबार नू जानन वाले हो, लोको मिलावटां ना करिया करो, मामला दे अंदर खुर्द मुर्द ना करिया करो, चंगियां दे विच माड़ियां ना रलाइयां करो ना। अल्लाह अकबर कबीरा, क्योंकि नबी कायनात ने लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना तुल्ली मन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। नबी कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंडी अंदर आ गए ने, सामान लगा दिते ने, जनाब ऐ करके लोग बोलियां ला रहे ने, लेकिन लोगों ने रलाए हुए माल ने उन्हां दियां बोलियां घट लग रही ने, लेकिन मेरे प्यारे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सामान दियां बोलियां उच्चियां लग रही ने। आका ने रखिया सामान ने, वो जनाब गंदे माल भी पुराना माल भी
कौड़ा माल भी चंगिया जवे करे आए सुबहान अल्लाह ए की वजाए ए मेरे नबी दा इखलाक है मेरे नबी दी आदत है मेरे नबी दी सच गोई है अल्लाह अकबर कबीरा मेरे दोस्ता मेरे नबी ने पैगाम दिता है आका पैगाम दे रहने दुनिया च रहना है तेनू रिजक रब ने देना है तेरे रिजक दे रब ने बंदोबस्त किते ने इस रिजक दे वास्ते तू जनाब दो नंबरिया ना करना अज मुसलमान है मुसलमान होने के बावजूद अपनी हलाल रोजी के अंदर हराम नू मिलावट करता है अपनी हलाल दी रोजी अंदर जनाब हराम दी मेजिश करता है थड़ले तो लैके उतले अफसर तक सारे ऐ दोस्ता जे तू 40-50 हज़ार लैके नहीं रजदा है लख दो लख रख लैके नहीं रजदा है तो 100-500 लिया रज नहीं सकता है ज़हन नू समझाण वाली गल है तू लोकां दे उत्ते अफसर बनया है इहदा मतलब नहीं है कि तू जनाब लोकां नू लुट्टी जावे अल्लाह अल्लाह मेरे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चांदे ते माल नू रला ले देना लेकिन नहीं मेरे नबी ने खराब खजूरां नू अलहदा कर लिया है हौलियां खजूरां नू अलहदा कर लिया है चंगियां खजूरां नू अलहदा कर लिया है मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है आका अली सलातु सलाम दा फरमान ज़ीशान ने जड़ा इंसान मिलावट करेगा मन गशा फलैसा मिन्ना जड़ा जना मिलावट करेगा वो साढ़े चो नहीं है वह सदाकत दे राह ते नहीं है वह नबियां दे राह ते नहीं है और रसूलों के राह ते नहीं है सहाबा के राह ते नहीं है शोहदा के राह ते नहीं है वह इंसान मुसलमान नहीं है जड़ा मिलावट करे साथी आ दुध के अंदर पानी होवे तू जल्दी समझ जाना है लेकिन तेरी आपकी दुकान होवे तेरा आपका काम होवे अल्लाह अल्लाह मेरे नबी ने एक लफ्ज बोलिया है मन गशा फलैसा मिन्ना जिन्हें मिलावट की जिन्हें दो नंबरी की आका ने सारा कुलिया दस दिता है आका अली सलातु वस्सलाम ने सारा मामला ही दस दिता है मन गशा फलैसा मिन्ना जिन्हें मिलावट की जिन्हें दो नंबरी की साढ़े चो नहीं है अल्लाह ने अल्लाह के पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शैयां के नाम लैके नहीं दसिया काम के अंदर मिलावट ऐ दोस्ता मेरे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दस दिता है जेड़े काम तू करदा पिया है उस काम च दो नंबरी नहीं होनी चाहिदी सारी दुनिया आने वाली तक पैगाम मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद आका ना लै देंदे शियां दे साथी कहिंदे दोस्त कहिंदे जी आ शियां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दसियां ने नहीं मेरे नबी ने पूरा कानून ही दस दिता है मन गशा फलैसा मिन्ना जिन्हें दो नंबरी की साढ़े चो नहीं है आका अली सलातु सलाम ने दो नंबरी का राह नहीं विखाया है आका अली सलातु सलाम ने दुनिया के अंदर लोगों परेशान नहीं किया है लोगों को आसानी दी है अल्लाह अकबर खबीरा ये कहने वाला की आंदा है आखदा की है ये तबलीग अंदर बंदा निकलिया है बाहर दे मुल्क अंदर गया है कहिंदा की है लोगों को दावत दे रहा है अंग्रेजा नू मुसलमान करन दे वास्ते गया है लोग मुसलमान हो जान रब दी राह पा जाना वो बंदा अगो की आंदा है वो आंदा है हजरत जी तुसी आपदे मुल्क अंदर चले जाओ इत्थे साडे मुल्क अंदर कोई तुहानू बोर्ड नहीं नज़र आएगा जिस बोर्ड ते लिखिया होवे इत्थों खालस शाह मिलदी है लेकिन शायद वो नंबर होवे बोर्ड नहीं मिलेगा लेकिन तुहाडा मुल्क है पाकिस्तान है लेकिन उस माल मुल्क दे अंदर बोर्ड मिलता है खालस शाह आ उमदा शाह आ अच्छी शाह आ लेकिन शाह अच्छी नहीं होंदी है ऐ दोस्ता असी मुसलमान नहीं आ आपदे मुल्क अंदर चला जा उत्थे जाके तबलीग दा काम करना मेरे दोस्त मेरे प्यारे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दसिया है मन गशा फलैसा मिन्ना जिन्हें दो नंबरी की है चाहे वह काम कर रहा है चाहे वह ड्यूटी कर रहा है चाहे वह पुलिसमैन है चाहे वह फौजी है चाहे वह डॉक्टर है चाहे वह दुकानदार है चाहे वह कारखाने का मालिक है चाहे वह वजीर आजम है चाहे वह कोई भी है चाहे वह बादशाह क्यों नहीं है जिन्हें दो नंबरी की है जिन्हें खुर्द मुर्द किया है मामला अंदर आउट साउट किया है उस बंदे नु मेरे नबी ने पैगाम दिता है फलैसा मिन्ना वो साढ़े विचों नहीं है
हुण मैं ते तुसी फैसला करना है आका अली सलातो सलाम दी राह नूं अपनाना है शैतान दी राह नूं अपनाना है। मेरे प्यारे नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्थे समान रख के विच आए, आका अली सलातो सलाम ने अपने समान नूं फरोख्त कीता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने समान नूं इंज करके सेल कीता है, लोग लेंदे गए ने आका होर खरीदे गए ने, आका अली सलातो सलाम फिर सेल कर दे गए ने, लोग होर लेंदे गए ने। मेरे नबी जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे इखलाक दी वजह तो आदात दी वजह तो बड़ा मुनाफा आया है, क्योंकि रब ने फरमाया है व इन्नका लाला खुलुकिन अज़ीम, कि सोनिया तेरा इखलाक बड़ा आला है, तेरा किरदार बड़ा आला है, होवे बंदा अच्छा है, खानदान दा बंदा होवे, लेकिन ए होवे कि मैं शह नू वधा के वेच लवा, मैं शह दे विच दो नंबरी करके वेच लवा, मैं मिलावट करके वेच लवा, मैं इहदे अंदर वादा घाटा करके वेच लवा। और नहीं सोनिया जिहड़ा लैके जा रहा है वह पता नहीं किन्ना कु मजबूर है, जिहड़ा लैके जा रहा है वह पता नहीं किन्ना परेशान है, उस के जुलजलाल दी जनाब के हारियत तो बच जा, उस जुलजलाले वाली कराम दे अजाब तो बच जा। जेड़े बंदा उस हालत च हो सकदा है अगले लम्हे अंदर तू हो जावे। अल्लाह अकबर कबीरा, मेरे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आला इखलाक दा तज़किरा कीता है, आका अली सलातो सलाम ने अपने अच्छे इखलाक नूं बयान कीता है, आका अली सलातो सलाम ने अच्छा किरदार अदा करके विखाया है, लेकिन इतो जनाब अल्लाह दे नबी जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोकां तो बड़ा मुनाफा हासिल कीता है। अल्लाह अकबर कबीरा, वजह की है व इन्नका लाला खुलुकिन अज़ीम, कहन वाला की आंदा है चार चफेरे पईया सोने दियां थुम्मानी, चार चफेरे पईया सोने दियां थुम्मानी, खुलक मिठास कर दिता थुम्मानी, चार चफेरे पईया। मेरे नबी दे अच्छे आदात ने तो लोग अच्छे आदात नूं बयान कर रहे ने, लेकिन साडा माशरा मुसलमानां दा ए सारे महल्ले वाले तंग ने उस बंदे तो कि बंदा बड़ा किरदार दा गंदा है, बंदा जनाब लैन देन दा गंदा है, बंदा फराडी किस्म दा है, इहदे कोलो चीज़ अच्छी नहीं मिलती है, इहदे कोल अच्छा सौदा नहीं मिलता है, इहदे नाल चलना भी नुकसानदेह, इहदे नाल बैठना भी नुकसानदेह, इहदे नाल रहना भी नुकसानदेह। ऐ सोरा सोहणिया, मेरे नबी दे अच्छे किरदार दियाँ तुम्मां ने तेरे गंदे शआर दियाँ तुम्मां ने फर्क कर लैना। अल्लाह ने किया कि लकद काना लकुम फी रसूल लायुस्वा, मेरे नबी वांगू बन जाओ, मेरे नबी तरह चलो ना, मेरे नबी तरह जिंदगी गुजारो ना, आका दी अच्छी जिंदगी की है। व इन्नका लाला खुलुकिन अज़ीम, चार चफेरे पईया सोने दियां तुम्मानी, खुलक मिठास कर दिता तुम्मानी, अल्लाह ले आवे मौका कदम जा चुम्मानी, हो जाए शमशान उत्ते फजल गफार दा, नाम मुहम्मद वाला वे काल जे टा काल जे ठारदा। अल्लाहु अकबर कबीरा, मेरे नबी कायनात जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आका अली सलातो सलाम ने इस सफर अंदर बयान किया है, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सफर अंदर बयान किया है, इस सफर का सबक की है, मैं जीना है, मेरे जीन वास्ते खुराक
का निजाम अल्लाह को ले, खुराक का इंतजाम अल्लाह करने वाला है। ए बंदा इंसान तू ए जी जिंदगी जी के जा, तेरे तो इलावा सारे खुश हो, तेनू वे के सारे सीधी राह ते आ जाना। अल्लाह अकबर कबीरा, तेनू वे के कह लोग अच्छा बंदा है, ये कारोबार भी किया जाए, इन्हें बैठिया भी जाए, इन्हें चलिया भी जाए, इन्हें लैन देन भी किया जाए, क्योंकि वह इन्ना कलाला खोलो कि नाजीम। ये उसनू मनने वाला है जिंदा इखलाक बड़ा आला, जिंदा अखलाक आदात बड़े आला, दाल आ लिया मैं इनू बड़ा कर लिया जनाब, इनू भुले राह दे पा लिया। अने सोनिया वो नहीं भुले राह दे पिया पै, तू गया है उन्हें तो लुटीना सी लुट गया है, लेकिन तू रब दे हाँ मुजरम बन गया है, तू रब दा देनदार बन गया है। अगर इस मामले नू समझ लिया जाए ना यार, मैं वो करा जिंदा मैं जवाब देन जोगा उस किबरी आजाद नू, अगर मैं जवाब देन जोगा हिम्मत आ मैं करा तो मैनू केड़ी गल है, केड़ा रौला है, केड़ी आदत है गलत है कि जिंदे विच मैं आखा नहीं जी मैं इनू दा लाना। सुनिया जो इनू तू लाना तेनू लाने वास्ते हजारा बैठे साढ़े इस मुसलमान माशरे तबाह करने वास्ते, कुफार ने ऐ साजिशां चलिया ने जिहड़ियां अज मुसलमान दे रेशे रेशे अंदर रच गई ने। होवे मुसलमान ते चोर होवे, होवे मुसलमान ते दगाबाज होवे, होवे मुसलमान ते फराड़िया होवे, ये हो नहीं सकता। आज तो बाद तुसी सारे साथी अगे मुअद्दबाना गुजारिश है, इस चीज़ नूं अपनाना है कि दो नंबरी नहीं करनी, चाहे वह दो नंबरी जुबान नाल हो रही है, चाहे वह इस साहब के जिसम नाल हो रही है, चाहे वह जनाब लैण देन नाल हो रही है, तलकदारी नाल हो रही है, जिस अंदाज भी दो नंबरी है। ऐ दोस्ता तू मुसलमान होंदियां ये ना कर, इंशाल्लाह इंदा बदला मालिक ज़ुलजलाल वल इकराम जरूर देंगे, अल्लाह तबारक व ताला तेनू इनाम जरूर देंगे। अल्लाह तबारक व ताला तो दुआ है कि जो सुनिया सुनाया हक है मैनू और तुहानू उस ते अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। वाकूल कौली आज़ा अस्तगफिरुल्लाह लि वलि सालिल मुस्लिमीन।